मेरा जलनीति पोट है, इसमें थोड़ा सा गर्म पानी है और आधी चम्मच नमक डाला हुआ है। ये कफ दोषों को दूर करने वाली है, कफ दोषों को दूर करती है और श्लेष्मा को तोड़ देती है। तो इसको कैसे करना है, इसको नोज़ में इंसर्ट करेंगे और गर्दन को हल्का सा टेढ़ा कर लेंगे, मुंह खुला रखेंगे। इधर से साफ करके फिर इधर। इस तरीके से दोनों तरफ से करने के बाद फिर क्या करना है, अल्टरनेटिव नोस्ट्रिल करनी है ऐसे।